मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू द क्लास ऑफ साइकोलॉजी। इन टुडेज क्लास वी गोइंग टू स्टार्ट आर चैप्टर। स्टूडेंट्स जस्ट रिकॉल, इन आर लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द चैप्टर ह्यूमन डेवलपमेंट एज एन इंट्रो। इन दैट आई टोल्ड यू दैट दिस चैप्टर इज अबाउट डेवलपमेंट एंड चेंजेस दैट अकर इन ह्यूमन बींग्स एंड ऑन वॉट बिलीव दे डिटरमाइन बिहेवियर। So when you open this chapter in your NCERT book, you will find an introduction and then meaning of development. Students, look, that this I told you chapter will make you able to understand not only your behavior's various dimensions but also the different and various dimensions of others' behavior also. So just keep a human being's child in your mind and a human being in each context of this chapter, as our all example related to this chapter is human being and their behavior and interaction with society and how they interact with environment also. Okay, so let's start our chapter. Introduction. Over a span of time, a human grows and develops, learn to communicate, walk, count and write. Okay, from conception until the moment of death, we not only change physically, but we also change in the way we think, use language, and develop social relationships. In this chapter, we not only study the physical changes, but we also study about the psychological changes also. That what changes come in a child, like how they start to think, how their perception take place, and how they learn to use language, and how they develop a relationship with their society. Development processes and changes taking place in major periods during the life span: prenatal, infancy, childhood, adolescence, adulthood, and old age. Students, look, that these five stages of life divided by psychologists. Psychologists divide the whole human being's life in these five stages. Okay, students, now the meaning of development. The definition of development is, the development is the pattern of progressive, orderly and predictable changes that begin at conception and continue throughout our life. I told you now that conception means before birth. Before birth, the development process starts. Okay, students, the term development is not applied to all the changes occur in an organism. यहाँ पर ये समझने वाली बात है that any temporary changes in an individual caused due to illness or under the influence of any drug is not considered as a part of development. We cannot say whole developments that occur in a human being is the part of development process. For example, अगर कोई बीमार है और उसके बीमारी की वजह से उसने वेट लॉस किया है या वेट गेन किया है, ओके, सो इट इज़ ऑल्सो चेंज बट इट इज़ नॉट अ पार्ट ऑफ डेवलपमेंट। ये उसकी बीमारी की वजह से है, या फिर जैसे कोई ड्रग एडिक्ट है उसकी साइकोलॉजिकल या मेंटल स्टेट में जो चेंजेस आ रहे हैं, दोज आर नॉट द पार्ट ऑफ डेवलपमेंट प्रोसेस, क्योंकि वो एक ड्रग एडिक्शन की वजह से आ रहे हैं, वो एक इंटेंशनली लाए गए हैं, वो उसके डेवलपमेंट के पार्ट नहीं हैं। स्टूडेंट्स, डेवलपमेंट रेफर्स टू ओनली दोज चेंजेस दैट अपीयर इन एन ऑर्डरली मैनर एंड स्टे फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ टाइम। डेवलपमेंट मोस्टली इन्वॉल्व चेंजेस बोथ ग्रोथ and decline as observed during old age. Students, grows we can observe in early years of age. जैसे जैसे बच्चा धीरे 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 करके बड़ा हो रहा होता है तो उसमें progressively changes आते हैं, like increase in height, increase in weight, उसके mental process में भी changes आते हैं। यू के आई थिंक आप लोगों ने कभी ऑब्जर्व भी किए होंगे कि जैसे जैसे आपके घर में बच्चा होगा कि जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है, ही लर्न हाउ टू यूज़ लैंग्वेज, कैसे उसे एक पर्टिकुलर टाइम पे उसे चलना सीखना है, एक पर्टिकुलर टाइम पे उसे बोलना सीखना है, धीरे धीरे करके वो कैसे कैसे सोसाइटी से इंट्रैक्शन स्टार्ट करता है, वो सारे चेंजेस, ठीक है, वो आएंगे डेवलपमेंट प्रोसेस में। एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द डिक्लाइन,
decline observed during old age. Look students, that after a particular age, जो progressive growth होती है that stop. Okay, and उसके बाद धीरे धीरे जो ह्यूमन बींग्स हैं उनमें डिक्लाइन प्रोसेस स्टार्ट होती है. इट इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ डेवलपमेंट. बट लाइक अगर जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो वैसे वैसे हमारी, जैसे हम एग्जांपल लें कि हमारी रनिंग कैपेसिटी में बहुत इंक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है, रनिंग कैपेसिटी, हमारी स्टेमिना इंक्रीज हो रही है. पर आफ्टर अ एज 40-45 धीरे धीरे क्या हमारी रनिंग कैपेसिटी में इंक्रीमेंट होगा? नहीं ना, धीरे धीरे क्या होगा, डिक्रीज होती जाएगी. जैसे वैसे वैसे ही आईसाइट होती है वो भी डिक्रीज़ होती जाती है, हमारी हियरिंग कैपेसिटी डिक्रीज़ हो जाती है, हमारी ब्रेन की कैपेसिटी डिक्रीज़ हो जाती है. तो ये जो है तो एक डेवलपमेंट प्रोसेस का ही पार्ट, बट यहाँ पर हम इसको डेवलपमेंट प्रोसेस के अंडर ही स्टडी करेंगे. हम ये नहीं कहेंगे कि सिर्फ प्रोग्रेसिव चेंजेस ही डेवलपमेंट प्रोसेस के अंदर आते हैं. जो डिक्लाइन प्रोसेस हैं जो भी ह्यूमन बींग्स में थ्रू आउट द लाइफ स्पेंस आते रहते हैं वो सब हम डेवलपमेंट के अंदर ही स्टडी करेंगे. नाउ स्टूडेंट्स, द मीनिंग ऑफ ग्रोथ, डेवलपमेंट, मैचुरेशन एंड इवोल्यूशन. स्टूडेंट्स, द चेंजेस इन वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ एन इंडिविजुअल्स आर मेनली ऑफ टू टाइप्स, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव. कीप दिस थिंग इन योर माइंड स्टूडेंट. वी नीड टू अंडरस्टैंड दीज ऑल four words like growth, development, maturation and evolution, as they all are related to each other, they all are interwoven with each other, but phir bhi they have a different meaning. Like as a student of psychology, we need to know and we need to understand that in what context we use growth, in what context we use development, and in what context we use evolution and maturation. Okay students, so first start with the word growth. Growth refers to the changes in the quantitative aspect. As I told you na, that the changes in various aspects of an individuals are mainly of two types, quantitative and qualitative. Theek hai, so the growth refers to the changes in quantitative aspects like increase in height, weight, size and shape. It can be measured, observed and quantified. Growth does not continue throughout our life, stops with the attainment of maturity. Students, जो growth होती है उसका एक particular time है. Development we will study, and development जो है वो study किया जाता है throughout our life. जो भी changes आ रहे हैं, जो भी process है वो पूरा का पूरा life span में किया जाएगा. But ग्रोथ आपकी 18 या 25 तक, जैसे फॉर एग्जांपल अब आप लोगों की हम बात करें कि आपकी हाइट कब तक बढ़ती है. कोई कहेगा कि 16 तक, कोई कहेगा 18 तक, कोई कहेगा 21 तक, ठीक है. तो ऐसे ही साइकोलॉजिस्ट्स ने डिवाइड किया हुआ है कि जो ग्रोथ है इट डज नॉट कंटिन्यू थ्रू आउट आर लाइफ, इट स्टॉप्स विद द अटेनमेंट ऑफ मैच्योरिटी. जैसे जैसे एक एज को मैच्योरिटी बोला गया है, मैच्योरिटी आती है वैसे ही ग्रोथ जो होती है, जैसे कि हमारे हाथ पैर, हमारी हाइट इंक्रीज़ हो रही है, हमारे ब्रेन, लंग्स, हार्ट, सबकी शेप एंड साइज इंक्रीज़ हो रही है, सबकी कैपेसिटी इंक्रीज़ हो रही है, तो उसका एक टाइम है, उसके बाद दैट विल स्टॉप. एंड ग्रोथ कैन बी रेफर्ड एज अ मेज़रमेंट. हम इन सब चीज़ों का मेज़रमेंट ले सकते हैं, हम इन सब चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर सकते हैं. सपोज इफ़ यू हैव अ चाइल्ड इन योर हाउस, सो यू कैन ऑब्ज़र्व ऑल द एस्पेक्ट्स. अगर आपने अपने छोटे से भाई बहन जो सिबलिंग्स हैं आपके उन्हें देखा होगा तो आप ये सब कुछ ऑब्ज़र्व कर सकते हैं. स्टूडेंट्स, ग्रोथ इज़ अ सब सिस्टम ऑफ द डेवलपमेंट. अब हम डेवलपमेंट और ग्रोथ को सेम नहीं बोलेंगे कभी भी. ग्रोथ इज़ अ डिफरेंट थिंग. Growth is a subsystem of development. Growth carries a limited or narrower meaning. Okay? As I told you na, ki growth jo hai wo ek particular age ke baad aakar ke stop ho jati hai. But development, it continues throughout our life. The next is development. Okay? It is a process by which an individual grows and changes throughout the life cycle. The term development implies the overall changes occurring in both the quantitative as well as qualitative aspects.
इट इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस फ्रॉम कंसेप्शन टिल डेथ. इट इज अ वाइडर कॉन्सेप्ट एंड डील्स विद ओवरऑल चेंजेस इन द इंडिविजुअल्स. चेंजेस इन डिफरेंट डायमेंशंस, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशियो इमोशनल. नाउ स्टूडेंट्स, इन ग्रोथ वी स्टडी अबाउट द ऑल चेंजेस लाइक फिजिकल, साइकोलॉजिकल, बट ओनली दोज चेंजेस विच वी कैन मेजर, विच वी कैन ऑब्जर्व. ओके, सो ग्रोथ रेफर्स टू द क्वांटिटेटिव पार्ट, क्वांटिटेटिव आस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ. ओके, बट डेवलपमेंट इम्प्लाइज द ओवरऑल चेंजेस. ठीक है, इट रेफर्स टू द बोथ चेंजेस, क्वांटिटेटिव एज वेल एज द क्वालिटेटिव, बोथ आस्पेक्ट्स. ओके, डेवलपमेंट प्रोसेस बाय विच एन इंडिविजुअल ग्रोज एंड चेंज थ्रू आउट द लाइफ साइकिल्स. चेंजेस इन डिफरेंट डायमेंशंस, फिजिकल में, हाइट में, वेट में, साइज एंड शेप में जो भी इंक्रीमेंट हो रहा है. कॉग्निटिव मीन्स द साइकोलॉजिकल चेंजेस, मेंटल प्रोसेस, मेमोरी में, लर्निंग, परसेप्शन, थिंकिंग, एक्सपीरियंसेस, जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो सब वी विल स्टडी अंडर द हेडिंग ऑफ डेवलपमेंट. सोशियो इमोशनल चेंजेस, सोशियो इमोशनल चेंजेस लाइक सोसाइटी से एडजस्टमेंट, जो भी एक्सपीरियंस हम सोसाइटी से गेन कर रहे हैं, वट एवर द इंट्रैक्शन द चाइल्ड हैव विद द सोसाइटी, हाउ ही एडजस्ट, हाउ ही मैनेज ऑल द सोशल रिलेशनशिप्स, ऑल आर स्टडीड अंडर द हेडिंग ऑफ डेवलपमेंट. स्टूडेंट्स, आर नेक्स्ट हेडिंग इज द मैच्योरेशन. मैच्योरेशन रेफर्स टू द चेंजेस दैट फॉलो एन ऑर्डरली सीक्वेंसेस एंड लार्जली डिक्टेटेड बाय द जेनेटिक ब्लूप्रिंट विच प्रोड्यूसेस कॉमनलिटीज इन आर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. अब यहाँ पर तीन वर्ड्स हैं, ऑर्डरली सीक्वेंसेस, जेनेटिक ब्लूप्रिंट्स एंड कॉमनलिटीज. दैट शोज द मैच्योरेशन, मीन टू से एक ऑर्डर सीक्वेंस, जो भी चेंजेस फॉलो करते हैं वो मैच्योरेशन के अंडर आएंगे. एक जेनेटिक ब्लूप्रिंट है, जेनेटिक ब्लूप्रिंट वी कैन से कि अगर एक जेनेटिक ब्लूप्रिंट हम कहेंगे दैट व्हाट वी एक्वायर फ्रॉम आवर पेरेंट्स. लाइक अगर हम एक लॉयन के कब्स की बात करें तो एक लॉयन का बेबी एक लॉयन ही होगा, उसमें लॉयन के जैसे ही सारे के सारे जेनेटिक ब्लूप्रिंट्स होंगे. एक ह्यूमन बीइंग का चाइल्ड एक ह्यूमन बीइंग का ही होगा, वो उसी की तरह दिखेगा सब कुछ. मतलब ऐसा नहीं होगा कि एक एलिफेंट के अंदर से एक ह्यूमन बीइंग निकला, ऐसा आपने नहीं सुना होगा आई थिंक. ठीक है ना, सो दिस ऑल कॉज्ड बाय द जेनेटिक ब्लूप्रिंट. इसे हम क्या कहते हैं, जेनेटिक ब्लूप्रिंट कहते हैं. एंड विच प्रोड्यूसेस कॉमनलिटीज, और ये सब कुछ कॉमन है. मतलब लॉयन के क्या जो बेबी होगा, जो कब होगा, वो लॉयन की तरह दिखेगा. उसका जो डेवलपमेंट प्रोसेस होगा वो पूरा का पूरा जैसे बाकी सारे लॉयंस का होता है. जेनेटिक प्रोसेस जो जेनेटिक ब्लूप्रिंट की वजह से, जैसे कि उसका एक पर्टिकुलर टाइम है कि कब उसके टीथ ग्रो होंगे, कब उसका इंक्रीज होगा, कब वो जाकर के अपना शिकार करना स्टार्ट करेगा, ऑल क्या वो खाएगा, कैसे बिहेव करेगा. ठीक है ना, ऑल दोज चेंजेस सब कुछ क्यों होता है, जेनेटिक ब्लूप्रिंट की वजह से. और ये सारे लॉयंस में कॉमन होगा, मतलब कि हम पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं एक स्पीशीज की. इन अ पर्टिकुलर स्पीशीज ऑल द कॉमनलिटीज, सारे जो कॉमन चीज़ें हैं वो एक पर्टिकुलर स्पीशीज के अंदर सेम ही होंगी. ठीक है, और वो एक ऑर्डरली सीक्वेंस ही फॉलो करेंगी. फॉर एग्जाम्पल, यू कैन सी दैट मोस्ट चिल्ड्रन स्टार्ट टू सिट विदाउट सपोर्ट बाय 7 months. अब ये सारे ह्यूमन बींग्स के चाइल्ड्स में होता है. ठीक है, स्टैंड विद सपोर्ट बाय 8 months एंड वॉक बाय 1 year. अब हमने पहले ही बात की थी कि जस्ट कीप अ ह्यूमन चाइल्ड इन योर माइंड. ठीक है, सो इस एग्जाम्पल से वी कैन अंडरस्टैंड कि अब जो वॉक करने की एज है वो एक फिक्स है. ठीक है, क्यों है, बिकॉज ऑफ द जेनेटिक ब्लूप्रिंट. क्यों, क्योंकि वो सब कुछ उसने अपने पेरेंट्स से एक्वायर किया है, और वो सब कुछ एक ऑर्डरली सीक्वेंस फॉलो करेगा कि अब बच्चा धीरे धीरे बैठना स्टार्ट करेगा, फिर बच्चा चलना स्टार्ट करेगा, फिर वो रनिंग स्टार्ट करेगा. जस्ट इन द लैंग्वेज, जस्ट मतलब एक
इसके जैसे ही जब लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है तो उसका भी एक प्रोसेस होता है। जैसे जैसे हमारी कॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है, मेंटल प्रोसेस, कॉग्निटिव डेवलपमेंट मीन्स जो मेंटल प्रोसेस जो होती है उसका भी एक सीक्वेंस पहले से ही डिसाइड है। और ह्यूमन बींग्स में, मतलब ह्यूमन स्पीशीज़ में अगर हम बात करें तो वो सेम होगा, अगर हम एलिफेंट स्पीशीज़ की बात करेंगे तो उनमें सेम होगा। ऐसा नहीं होगा कि जैसे कि वो लायन का बच्चा 4 साल में बहुत बड़ा हो जाता है और शिकार करने लगता है, हमारे घर के बच्चे भी 4 साल में बहुत बड़े हो जाए शिकार करने लग जाएँ, नॉट पॉसिबल। ओके, तो ये सारे कुछ हम लोग कैसे एक्वायर करते हैं, बाय द जेनेटिक ब्लूप्रिंट्स। ओके, वंस द अंडरलाइंग फिजिकल स्ट्रक्चर इज सफिशिएंटली डेवलप्ड, प्रोफिशिएंसी इन दीज बिहेवियर्स रिक्वायर्स एडिक्वेट एनवायरनमेंट एंड लिटिल प्रैक्टिस। मीन टू से व्हेन अ चाइल्ड डेवलप हिज फिजिकल स्ट्रक्चर, नाउ व्हेन अ चाइल्ड स्टार्ट टू वॉक, then by a little proficiency in his behavior, by the little training, he can start to run also. By a little practice, वो और अच्छा run कर सकता है. Okay? So I think now you understand the word maturation. और next is evolution. Evolution, it refers to species specific changes. Students, यहाँ पर स्पेशीज, पर्टिकुलर स्पेशीज की बात हो रही है और स्पेसिफिक चेंजेस की बात हो रही है। नेचुरल सेलेक्शन इज एन इवोल्यूशनरी प्रोसेस दैट फेवर्स इंडिविजुअल्स और अ स्पेशीज दैट आर बेस्ट अडेप्टेड टू सर्वाइव एंड रिप्रोड्यूस। द इवोल्यूशनरी चेंजेस आर पास्ड फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट विद इन अ स्पेशीज। नाउ फॉर एग्जाम्पल वी कैन टेक दैट, आप लोगों ने कभी डार्विन का जो थ्योरी है वो पढ़ी है? ठीक है, डार्विन की थ्योरी में आपने बायोलॉजी में कभी पढ़ी होगी कि डार्विन की थ्योरी में यही होता है कि जो चीज़ सर्वाइव के लिए ज़रूरी है वो वैसे वैसे धीरे धीरे एक स्पेशीज़ में डेवलप होती जाती है इन अ स्पेसिफिक चेंजेस। ठीक है, और बाय एंड बाय अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम हमें ये दिखना और हम लोग इसे मेज़र कर सकते हैं एंड वी कैन ऑब्जर्व इट ईजीली। फॉर एग्ज़ाम्पल द जिराफ का एग्जाम्पल बहुत कॉमन है, आप लोगों ने भी सुना होगा कि जिराफ की जो इतनी लंबी गर्दन होती है वो पहले बहुत लंबी नहीं होती थी, वो छोटी होती थी, पर जैसे जैसे एनवायरमेंटल चेंजेस वहाँ आते गए, धीरे धीरे जब नीचे के ग्रासलैंड्स ख़त्म होना स्टार्ट हो गए तो धीरे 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 जिराफ की जो गर्दन है वो लंबी होती चली गई, वो ऊपर के जो ग्रीन लीव्स होती हैं वो, ताकि वो सब कुछ खा सके। अब आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम ये जो चेंज आया उस स्पेशीज़ में, जिराफ की स्पेशीज़ में ये जो चेंज आया ये हमें दिखा कि जब कि अब हम क्या देखते हैं कि उसकी गर्दन बहुत लंबी होती है। ओके, सो इवोल्यूशन रेफर्स टू दोज चेंजेस। ओके, द स्पेशीज एंड द स्पेसिफिक चेंजेस, एंड इवोल्यूशन प्रोसीड्स एट अ वेरी स्लो पेस, मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जब वो चेंजेस आ रहे होते हैं। ओके, आई टोल्ड यू ना, इवोल्यूशनरी चेंजेस आर पास्ड फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट विद इन अ स्पेशीज, एक पर्टिकुलर स्पेशीज में आएंगे। ऐसा नहीं कि जिराफ की गर्दन लंबी हुई तो सबकी गर्दन लंबी हो गई, नहीं ऐसा नहीं होगा, सिर्फ उसी स्पेशीज में जिसकी पर्टिकुलर स्पेशीज के लिए जो भी सर्वाइव करने के लिए जो भी चेंजेस रिक्वायरमेंट है वो सारे के सारे चेंजेस वन जनरेशन से अनदर जनरेशन में पास ऑन होंगे। और इसका जो स्पीड होती है वो बहुत स्लो होती है कि हम जैसे हमारी जनरेशन से जो नेक्स्ट जनरेशन है वी कैन नॉट ऑब्जर्व दोज चेंजेस, बट आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम जब बहुत ज़्यादा टाइम निकल चुका होगा तो हम वो चेंजेस वी कैन एबल टू सी एंड वी कैन एबल टू ऑब्जर्व दोज चेंजेस। स्टूडेंट्स, इमर्जेंस ऑफ ह्यूमन बींग्स फ्रॉम ग्रेट एप्स टुक अबाउट 14 मिलियन ईयर्स, जो हम अभी ह्यूमन बींग हैं वो 14 मिलियन ईयर्स के बाद हम ऐसे दिखाई दिए थे। अदरवाइज हम लोग कैसे दिखते थे? ग्रेट एप्स की जैसे, कि हमारी जो बैक होती थी वो स्ट्रेट नहीं होती थी, वो जस्ट लाइक द एप्स थोड़ी सी कर्व होती थी। और ये सारे जो चेंजेस धीरे धीरे हमारी स्ट्रेट बैक स्ट्रेट होने लगी, वी कैन एबल टू कैप्चर एंड वी कैन टू एबल टू होल्ड द थिंग्स प्रॉपरली, ये दीज ऑल आर चेंजेस आर रिक्वायर्ड फॉर आर सर्वाइवल एंड दीज ऑल चेंजेस पास्ट
by one generation to another generation, and after 14 millions of year, the changes the, we can able to see those changes, we can able to measure those changes. So students, I hope now you able to understand that how the development process take place and what are the meaning of growth, development, maturation and evolution also. Students, in our next class we will study more about the human development, the different processes. Okay, by this video I'll send you a PDF also of these notes, so please read slowly and टेक इंटरेस्ट इन दिस सब्जेक्ट, और आप बहुत ध्यान से वो सब कुछ एक बार अच्छे से रीड कर लें, एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेरीज देन फील फ्री टू आस्क मी. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.